मैं दुर्गेश भारतवादी एक अलग तेवर लेके आया हूँ। सबने इश्क लिखा, अच्छा लिखा, बहुत अच्छा पढ़ा। मैं इतिहास लेके आया हूँ। जो इस देश के इतिहास को जानते हैं मेरी इस कविता को संभालेंगे। अपने परिचय से शुरू करूँगा कि मैं भी लिखूँगा इश्क पे, मैं भी लिखूँगा इश्क पे, मैं भी सारे श्रृंगार लिखूँगा, मैं भी लिखूँगा इश्क पे, मैं भी सारे श्रृंगार लिखूँगा, पर सबसे पहले राष्ट्र लिखूँगा, राष्ट्र के किरदार लिखूँगा। एक इल्जाम है अपनी युवा पीढ़ी पे कि देश की कमान में कल जिस पीढ़ी का नाम है, देश की कमान में कल जिस पीढ़ी का नाम है, वो हुस्न में मदहोश है, हाथों में उसके जाम है। मेरी कलम कलम नहीं बगावत की तलवार है, मेरी कलम कलम नहीं बगावत की तलवार है, और स्याही के बदले इसमें क्रांति रक्त की धार है। मेरी कविता सौंदर्य नहीं, मेरी कविता सौंदर्य नहीं, एक मरघट की अंगार है, और सच कहने पे मौत है तो मुझे मौत भी स्वीकार है। मेरी कलम नहीं झुकेगी राजनीतिक किरदारों पे, मेरी कलम नहीं झुकेगी राजनीतिक किरदारों पे, ना नेहरू के भाषण पे, ना गांधी के नारों पे। मेरी कलम सदा न्यौछावर उन वीर सपूत हजारों पे, वतन के खातिर बलिदान हुए मां भारती के प्यारों पे। आज सुनाऊंगा तुमको हिंदुस्तान की सच्ची कहानी, आज सुनाऊंगा तुमको हिंदुस्तान की सच्ची कहानी। वीर शिवाजी वाली और शेरनी वो झांसी की रानी, दिखलाऊंगा तुमको छत्राणी मां पद्मन के जौहर की निशानी, वो मेवाड़ की धरा राजस्थान की माटी बलिदानी। सुनाऊंगा तुमको गोरा बादल की कहानी और मेरी मां पन्ना धाई के बेटे की कुर्बानी। समर में सर कट जाए धड़ लड़े ऐसी पेशानी, समर में सर कट जाए धड़ लड़े ऐसी पेशानी, ये निशानी हिंदुस्तानी, ये जवानी हिंदुस्तानी। जो अकबर को महान बताते हैं उनको बतलाना, जो अकबर को महान बताते हैं उनको बतलाना, हल्दी घाटी के महान युद्ध का उनको चित्र दिखाना। किस कदर राणा की तलवार ने दुश्मन को छांट दिया था, किस कदर राणा की तलवार ने दुश्मन को छांट दिया था, और बहलोल खान को घोड़े सहित 2 टुकड़ों में काट दिया था। तुम भूल गए सावरकर के काला पानी की कहानी, तुम भूल गए सावरकर के काला पानी की कहानी, तुम भूल गए सावरकर के काला पानी की कहानी, राष्ट्र पे समर्पित थी जिसकी अपनी पूरी जवानी। तुम भूल गए भगत सिंह की फांसी वाली वो टोली, तुम भूल गए भगत सिंह की फांसी वाली वो टोली, चंद्रशेखर के पिस्टल से खुद पे चली वो आखिरी गोली। अब्दुल हमीद और मौनिक शाह के किस्से भी बतलाऊंगा, अब्दुल हमीद और मौनिक शाह के किस्से भी बतलाऊंगा, 65 और 71 के युद्धों का जीवित चित्र दिखाऊंगा। सेना के जज्बों के बल, सेना के जज्बों के बल हम बैरी सीमा पार गए, पर ऐसी कमरों के समझौतों में वो जंग भी हार गए। इतिहासों को क्या बताऊं, इतिहासों को क्या बताऊं, सब कथा कहानी किस्से हैं, जिसको देश की सत्ता मिली बस उन्हीं के इसमें हिस्से हैं। इतिहासों को क्या बताऊं, सब कथा कहानी किस्से हैं, जिसको देश की सत्ता मिली बस उन्हीं के इसमें हिस्से हैं। जिनके पौरुष से आजाद हुए, जिनके पौरुष से आजाद हुए, उनका नाम मिटा डाला, फांसी चूमे गोली खाई, उनका इतिहास जला डाला। और जिनके कपड़े और सिगरेट विदेशों से आते थे, जिनके कपड़े और सिगरेट विदेशों से आते थे, दरबारी इतिहासकारों ने उन्हें भगवान बना डाला। इतिहास सशंकित नहीं है हिंदुस्तानी तलवारों पे, इतिहास सशंकित नहीं है हिंदुस्तानी तलवारों पे। मैं बस उंगली उठा रहा कुछ बिके हुए दरबारों पे। कुछ नेताओं के जमीर इस कदर नीलाम थे, कुछ नेताओं के जमीर इस कदर नीलाम थे, सत्ता पाने के खातिर अंग्रेजों के गुलाम थे। खत्म करता हूं। एक प्रश्न आता है हमेशा कि इतिहास को बदलने की जरूरत क्या है, तो देशभक्तों का नाम हटा मुगलों के गुणगान लिखे। बस इसी 4 लाइन के लिए मैंने कविता लिखी थी कि देशभक्तों का नाम हटा मुगलों के गुणगान लिखे, भुला सुभाष की आंधी को बस गांधी की यशगान लिखे। देशभक्तों का नाम हटा बस मुगलों के गुणगान लिखे,
भुला सुभाष की आंधी को बस गांधी के यशगान लिखे, और राजनीति की मक्कारी में इस कदर विधान लिखे, इतिहास के पन्नों में बस नेहरू अकबर महान लिखे। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंदुस्तान।